बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम अस पेरेंट्स। आज हम बात करेंगे तापी तुर्कमानिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन। इसमें चार ममालिक के स्टेक्स इन्वॉल्व हैं और ये टॉपिक बहुत अहम है इस लिहाज से भी कि ये जो पाकिस्तान इंडिया और अफगानिस्तान और तुर्कमानिस्तान के इकोनॉमिक इंटरेस्ट इसमें हैं, फिर जो एनर्जी क्राइसिस है स्पेशली पाकिस्तान अफगानिस्तान और इंडिया में, उसका भी सोल्यूशन का एक पॉइंट ये बन सकता है। फिर इन ममालिक के जो आपस के इश्यूज हैं उनमें भी जब इनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट आ जाएंगे तो ये दिस प्रोजेक्ट हैज सम यूटिलिटी इन ए वे दैट इट वुड कॉज स्टेबिलिटी एंड पीस इन द रीजन। तो हम इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तुर्कमानिस्तान is with 50 trillion cubic meters gas reserves which accounts for 10% of the world gas reserves. It's an energy rich country. Around 10 trillion cubic meter gas reserves are found in Gilgamesh field Turkmenistan, which is the source or which is the origin of this gas pipeline. Let me tell you that Tapi gas pipeline will originate from this Gilgamesh field, which is located in Turkmenistan. It is 1814 kilometer long cross-country natural gas pipeline which will run through four countries: Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, and India. The investment agreement for the development of the Tapi project was signed by the four countries in February 2016. It is designed to serve for 30 years. It is expected to transport 33 billion cubic meters of natural gas per year, in which 5 billion cubic meters will go for Afghanistan and 14 billion cubic meters each would go to Pakistan and India, 14 for each country. The plan for the Tapi project was originally conceived in the 1990s to generate revenue from Turkmenistan's gas reserves by exporting natural gas via Afghanistan to Pakistan and India. This pipeline is expected to facilitate a unique level of trade and cooperation across the region, while also supporting peace and security between the four nations. More than 1.5 billion people in Afghanistan, Pakistan, and India are expected to benefit from the long-term energy security provided by the project. क्योंकि इससे होगा क्या कि वहाँ पर industry और domestic use के लिए ये gas pipeline जो gas provide करेगी वो इसमें use होगी, और ये भी वो ममालिक हैं जहाँ पर energy की deficiency है और इनको इन ममालिक में स्पेशली अफगानिस्तान में पाकिस्तान में और इंडिया में सख्त एनर्जी क्राइसिस का ये ममालिक शिकार हैं। एक्सपेक्टेड कॉस्ट इनिशियल एस्टीमेट वाज 7.7 बिलियन डॉलर, बट मोर रीसेंट एस्टीमेट्स दे आर 10 बिलियन डॉलर जो इस पे लागत आएगी। फंडिंग बाय द एशियन डेवलपमेंट बैंक, इस पे फंडिंग एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरफ से होगी, और डायमीटर जो पाइपलाइन का है वो 56 इंचेस होगा, जो कि सेम है इन केस ऑफ आईपीआई ईरान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन, उसके सेम डायमीटर है। द वर्क ऑन दिस प्रोजेक्ट इज अंडरवे। इसका रूट जो है वो होगा गिलगमेश गैस फील्ड तुर्कमानिस्तान, हिरात, कंधार, क्वेटा, मुल्तान, और ये फाइनली इंडिया का जो स्टेशन है फजिल का वहाँ तक जाएगी। Peace in Afghanistan is mandatory for the success of this project. और अभी recently development ये हुई है कि तालिबान ने भी इसको ओके किया है, उन्होंने कहा है कि उस पर कोई हमला नहीं करेंगे और इसकी सिक्योरिटी को कोई नुकसान नहीं होगा तालिबान की तरफ से। Perhaps तालिबान are very hopeful कि वो क्योंकि एक political reality बन चुके हैं in the wake of recent Afghanistan peace process, और उनको उनके अब prospects हैं कि वो हकूमत में भी कोई share उनको मिले, तो इसलिए वो भी इसके इकोनॉमिक डिवाइडेंड से फैदर होना चाहेंगे। फिर
ये चूंकि बलूचिस्तान के कैपिटल क्वेटा से भी गुजरेगी, तो रेजोल्यूशन ऑफ बलूचिस्तान इश्यूज आल्सो वाइटल फॉर द सिक्योरिटी ऑफ दिस गैस पाइपलाइन। कंस्ट्रक्शन ऑन दिस प्रोजेक्ट स्टार्टेड इन तुर्कमेनिस्तान ऑन 13 दिसंबर 2015 एंड इट वॉज कम्प्लीटेड बाई मिड 2019। कंस्ट्रक्शन ऑन द अफगानिस्तान साइड स्टार्टेड ऑन 24 फरवरी 2018। Afghanistan and Pakistan both will get a huge amount of transit fee. The Afghan voice agency reported that the transit fee for Afghanistan would be around $400 million per year. And Taliban also promised that they will not attack the Tapi gas pipeline because they see their prospects in future Kabul government. ये है इसका रूट गिलगिट गैस फील्ड से तुर्कमेनिस्तान से अफगानिस्तान और पाकिस्तान से होती हुई ये फिर इंडिया तक पहुंचेगी। अब इंडिया को इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि इंडिया की आबादी बहुत ज़्यादा है, उसकी एनर्जी नीड्स बहुत ज़्यादा हैं। अकॉर्डिंग टू 2016 फिगर्स इंडिया की जो कंजम्पशन है वो 51 बिलियन क्यूबिक मीटर है, इसकी प्रोडक्शन 32 बिलियन क्यूबिक मीटर है और इसकी जो शार्टेज है जो ये इम्पोर्ट के ज़रिए पूरा करता है वो 19 बिलियन क्यूबिक मीटर है। अब जो प्रोजेक्टेड एस्टीमेट्स हैं फॉर 2040 फॉर इंडिया, इंडिया की कंजप्शन बढ़ के चली जाएगी 140 बिलियन क्यूबिक मीटर पे, इसकी प्रोडक्शन जो है वो थोड़ी सी बढ़ेगी और वो पहुंचेगी 51 बिलियन क्यूबिक मीटर पे। इसकी जो प्रोजेक्टेड एस्टीमेट हैं उसकी शार्टेज बढ़ के पहुंच जाएगी 145 बिलियन क्यूबिक मीटर पे। लिहाजा इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो तापी गैस पाइपलाइन को एग्जीक्यूट करवाए। एज पर 2018 डेटा इंडिया इज वर्ल्ड थर्ड लार्जेस्ट एनर्जी कंज्यूमर एंड फोर्थ लार्जेस्ट इम्पोर्टर ऑफ एलएनजी लिक्विफाइड नेचुरल गैस। अब एक और अहम बात यह है कि यूएस का प्रेशर था इंडिया पे भी पाकिस्तान के भी कि आप आईपीआई गैस पाइपलाइन यानी ईरान पाकिस्तान इंडिया गैस पाइपलाइन को एग्जीक्यूट ना करें, क्योंकि इंडिया यूएस का ईरान के साथ न्यूक्लियर जो इशू चल रहा है उसके ऊपर सेंक्शन हैं और यूएस नहीं चाहता कि कोई मुल्क भी ईरान के साथ पॉलिटिकली या इकोनॉमिकली कोई तावन करे। लिहाजा तापी की शक्ल में यूएस को एक अच्छा अल्टरनेटिव मिला है इन कंट्रीज को देने के लिए, लिहाजा इसको यूएस सपोर्ट करता है एज एन अल्टरनेटिव ऑफ आईपीआई गैस पाइपलाइन और यूएस इज अगेंस्ट आईपीआई गैस पाइपलाइन बिकॉज इट वांट्स टू इज़ोलेट ईरान। फिर इसमें ईरान की तरफ से थोड़ी सी अप्रीहेंशन हैं किसी हद तक कि ईरान इसको एज ए रिवल गैस पाइपलाइन के तौर पर देखेगा, क्योंकि बहरहाल इससे ईरान के जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं उनको नुकसान पहुंचेगा, क्योंकि आईपीआई की सूरत में ईरान को फ़ायदा होना था जो कि अगर वो एग्जीक्यूट नहीं होता और उसके एक अल्टरनेटिव के तौर पर तापी सामने आता है जिससे ईरान का एक इकोनॉमिक लॉस है। फिर इस तापी गैस पाइपलाइन का जो प्लस पॉइंट वही यूएस का जो इसमें सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा इंस्ट्रूमेंटल होगी और इससे ये होगा कि तुर्कमेनिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं वो उसके तौर पे ये काम करेगी। इससे पाकिस्तान और इंडिया और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो ट्राइका है इन कंट्रीज़ का इनके दरमियान भी ताल्लुक बेहतर होंगे, क्योंकि आपको याद रखना चाहिए कि जो इकनॉमिक इंटरेस्ट होते हैं वो अगर इस्टेब्लिश हो जाएं डीप रूटेड हो जाएं तो फिर वो उन वाले के जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट के ऊपर आ जाते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपके पास हाजिर होंगे। टिल देन अल्लाह हाफिज़।